आज हम लोग आप लोगों को इंजन डाउन कैसे करते हैं सिखाते हैं। चलो भाई स्टार्ट करो। का है यार, फिल्टर देख सकते हो एल्टो का है। पेट्रोल का है, देख सकते हो ऑयल निकला है। और भाई अभी ऑयल काम निकलने का काम शुरू हो चुका है। आप लोग देख सकते हो ऑयल निकल रहा है कैसे। ये सब मोबिल है। प्रॉपर तरीके से निकलने दो भाई। भाई कैसे सोए हुए, ये हेड मिस्ट्री है, देख सकते हो। ये जैसा इंजन चुटकियों में बना देता है। आप लोग अगर उनसे कांटेक्ट करना चाहते हो तो मैं स्क्रीन पर नंबर दे सकता हूँ, आप लोग उनका नंबर दे सकता हूँ। और इसी चैनल में हर रोज़ आप लोगों को नया वीडियो देखने को मिलेगा। पहला वीडियो एल्टो का दे दिया मैंने। देखने को मिल रहा है। बहुत मेहनत करते, बहुत ये जो कमाई है खून पसीने की कमाई। ये क्या है भाई? गियर लीवर है ना।
आप इतना हैंडसम हो के ये काम क्यों करते हो? हम ऐसे हो। पेट पालने के लिए हैं? भाई लोग काम करते हैं तो उनके इधर इधर गिरेज लगते हैं, आपका नहीं लगता है क्या? आपका स्माइल बहुत हार्ड है भाई। आप जब हंसते हो ना तो मेरे व्यूअर सब खुश हो जाते हैं, बोलते हैं भाई बहुत हैंडसम मैकेनिक है। और इधर से एक ड्राई शेप खुलने वाला है। हाँ, ये भी निकल आए। ये साइलेंसर हम लोग फाइनली निकल चुके हैं। देख सकते हो कितना ऊंचा है, लंबा है। ये एयर फिल्टर है ना, रेडिएटर क्या रेडिएटर है ना। और अभी खुल रहे हैं, कौन चीज? थोड़ी देर बाद में इंजन डाउन हो जाएगा। अच्छा, टोटल बॉडी का है ना। ये भी इंजेक्ट करना है। ये सावधानी से खुलना होगा, नहीं तो ये अच्छा। टूट सकता है वायर भी। ये क्या है भाई? ये थर्मोफ्यूज का वायर अपना। अच्छा, बहुत कुछ खोलना पड़ता है ना। ये कूलिंग पाइप है ना? कूलिंग का पाइप है ना? हाँ, ये कूलेंट का पाइप है।
उतारने माशाल्लाह माशाल्लाह। आप लोग देखते हो लैंड पे गिरा हुआ है अभी इंजन। अभी क्या करने वाले हैं? निकालने वाले। अच्छा, देख सकते हो कैसे लैंड पे जेट पे हम लोग ये बढ़ने के लिए होल्डिंग करने के लिए इंजन उतारा है। और आप लोग देख सकते हो पूरे गया, ये भी गया, इधर फटा हुआ है, इधर भी टूटा हुआ है ड्रम साइड। और हम लोग ये भी देख सकते हो टूट गया, हम लोग जुड़ने वाला है। इसलिए हम लोग इंजन डाउन। हाँ, अगू जो गुल्ली लगा रही है। और फाइनली हम लोग निकाल रहे हैं इंजन। एल्टो का इंजन कैसे चुटकियों में निकाल देते हैं।